हेलो किड्स, आज हम एक मज़ेदार गेम खेलेंगे जिसका नाम है मैजिक पेंसिल। मेरी पेंसिल इन पत्तियों पर गोल गोल घूमेगी और जहाँ पर रुकेगी आपको तुरंत साउंड के साथ बोलना है। क्या आप तैयार है? लेट्स स्टार्ट। ये क्या बच्चों? कैपिटल एच। और ये क्या है? स्मॉल एच। बिल्कुल सही। चलो अब शुरू करते हैं। हाँ हाँ, हैट। बिल्कुल सही। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री। हाँ हाँ, हैंड। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री। हाँ, हाउस। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री। सोचो सोचो सोचो। हाँ, हट। बिल्कुल सही। अब बच्चों हम दूसरा राउंड शुरू करते हैं, जो फास्ट होगा और आपको जल्दी से जवाब देना है। हाँ, हेट। हाँ, हट। हाँ, हैंड। हाँ, हेट। हाँ, हाउस। हाँ, हट। बच्चों, आपने सारे जवाब सही दिए। अब आप मेरे साथ बोलिए। H for hat, hat. H for hand, hand. H for house, house. H for hut, hut. बच्चों, हमने सीखी H की ध्वनि। H की ध्वनि होती है ह। अब आप घर पर इस शीट की बार बार प्रैक्टिस कीजिए। अब हम तीसरे राउंड में इन पिक्चर्स में अपनी पसंद का कलर कीजिए। बच्चों, अगर ये मेरी शीट अच्छी लगी तो कमेंट में लिखिए